क्या आप जानते हैं आपका हृदय एक दिन में लगभग 1 लाख बार धड़कता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है ये धक धक के पीछे का असली साइंस क्या है। हार्ट एक पंप की तरह है जिसमें 4 चैम्बर होते हैं। ऊपर के 2 चैम्बर को एट्रिया और नीचे के 2 चैम्बर को वेंट्रिकल। इसका काम है ऑक्सीजन को पूरे बॉडी तक पहुंचाना। तो सबसे पहले पूरे शरीर का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट एट्रियम में आता है। राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में होते हुए सीधे लंग्स में भेज दिया जाता है ऑक्सीजन लेने के लिए। ऑक्सीजन लेकर लेफ्ट एट्रियम में आता है। फिर लेफ्ट एट्रियम पुश करता है और ब्लड अओर्टा के जरिए पूरी बॉडी में फैल जाता है। कमेंट में बताइए कि आपका हृदय 1 मिनट में कितनी बार धड़कता है।